कैसे पता चलेगा कि गाड़ी का एग्जॉस्ट सिस्टम जो है वो लीक है? गाड़ी का अगर एग्जॉस्ट सिस्टम जो है वो लीक है तो सबसे पहले गाड़ी के एग्जॉस्ट सिस्टम से आपको आवाज आनी शुरू हो जाएगी। इसके बाद गाड़ी के अंदर हिसिंग और पॉपिंग किस्म की नॉइसें जो है वो भी आनी शुरू हो जाएंगी। गाड़ी के अंदर आपको स्मेल फील होगी, इसकी एग्जॉस्ट की स्मेल गाड़ी के अंदर आना शुरू हो जाएगी। विजिबली जो डैमेज है इसको भी आप देखने के बाद चेक कर सकते हैं कि विजिबली किसी जगह पे डैमेज तो नहीं है। आमतौर पे गाड़ी जो है वो वाइब्रेशन भी स्टार्ट कर देती है क्योंकि प्रॉपरली जो एग्जॉस्ट गैस होती है वो पीछे से एग्जॉस्ट की तरफ से निकल नहीं रही होती। इसके बाद जो फ्यूल की एफिशिएंसी है वो भी कम हो जाएगी और गाड़ी में जो है वो आमतौर पे चेक लाइट जो है वो ऑन हो जाएगी। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।